हाय फ्रेंड, वेलकम टू नाभ्या हेल्थ केयर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे सर्दी जुखाम खांसी बुखार से निजात पाने के लिए उपाय बताने जा रहा हूं। दोस्तों, प्लीज़ आप हमारी वीडियो को लास्ट तक बने रहें। तो सबसे पहले जान लेते हैं कौन कौन सा मेडिसिन लेना है। 4 मेडिसिन लेना है आपको। पहला है एलमॉक्स 500 mg सुबह और शाम खाना खाने के बाद। दूसरा लेना है आपको सीना रेस्ट दोपहर में 1 गोली रोज़। और तीसरा लेना है निम्प्रेक्स पी सुबह और शाम खाना खाने के बाद। चौथा लेना है आपको सिट्रजिन सुबह और शाम खाना खाने के बाद। मौसम बदलते ही प्रॉब्लम झेलनी पड़ती है, जिससे आप दिन में आप काम नहीं कर पाते हैं और उन्हीं कामों को आप अच्छे से कर सकेंगे जब आप ये मेडिसिन लेंगे। 1 से 2 खुराक में कैसा भी सर्दी जुखाम बुखार हो आप ठीक हो जाएंगे। तो दोस्तों, कोई भी दवा लेने से पहले डॉक्टर से सलाह ज़रूर लें। और दोस्तों, प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक यू दोस्तों।